दोस्तों क्या होगा जब किसी हेलमेट के ऊपर एक ट्रक को चला दिया जाए, क्या हुआ हेलमेट बचेगा या नहीं, जानने के लिए वीडियो पूरा जरूर देखें। इस एक्सपेरिमेंट को किया मिस्टर इंडियन हैकर ने, तो इस वीडियो का सारा क्रेडिट उन्हीं को जाता है। इन्होंने सबसे पहले कई सारे ब्रांड्स के हेलमेट ले लिए और बारी बारी उनका टेस्ट किया। इन्होंने सबसे पहले 800 रुपए वाले हेलमेट को ट्रक के नीचे रखकर चलाकर देखा तो 800 रुपए वाला हेलमेट टूट गया। फिर इन्होंने 1500 रुपए वाले हेलमेट के ऊपर ट्रक को चलाकर देखा तो 1500 रुपए वाला हेलमेट भी नहीं बच पाया। फिर इन्होंने सबसे महंगे 3500 वाले हेलमेट को ट्रक के नीचे रखकर चलाकर देखा तो 3500 रुपए वाला हेलमेट भी टूट गया। यानी दोस्तों किस्मत अच्छी हो तभी इंसान की जान बच सकती है।